Welcome everyone. Thank you for joining us. So let's begin our Hello. session with a wonderful quote. The only way to do our best work right now is to work well together. So for starting a new chapter of learning, I, Divya Jain, being your host for today's event, wants to extend a warm greetings and good evening to all of you present here. I hope you all are doing amazing. On behalf of the whole SEMS family, I welcome you all for today's international webinar on the topic Industrial Automation Technologies Leading to Industry 5.0 and Career Opportunity. And to add our guest of honor and today's speaker, Mr. B.D. Patel. It is a great honor to have you with us, sir. We are grateful for your presence. Before I proceed, let me take a brief moment for the introduction of my organization. SEMS Welfare Foundation is a non-profit entity established to work in the areas of education, social welfare, women empowerment, skill development, and entrepreneurship. Livelihood and generation, employability, health, research, culture, international cooperation, sports, environment protection, or any other similar sectors. We promote healthy lives, a balanced and active community, and strong businesses. Now, let me introduce our today's speaker to you all. He is an associate professor and head of Core University, having 23 years of teaching experience. He is also an expert trainer and Center of Excellence on Advanced Industrial Automation Technologies. He also published various research papers in national and international journals and patents. So thank you very much for giving me the opportunity to interact with your participants. So as our topic for today's discussion is on the industrial automation technologies, and which is leading to the Industry 5.0 and related to career opportunities. So there are basically, we can say there are three things in this topic. One is the technology which is enabling to implement the Industry 5.0. So we must know industrial automation technology. So what are the technologies available? As a student or as a learner, what are the things he must know and what skills he should acquire? And then comes the second point is Industry 5.0. So what is Industry 5.0? Why we are calling it as 5.0, so it means there is something called 4.0, 3.0, 2.0, like that, right? So at some point of time, this has been started, and now we are up to the 5.0. A simple example can be the 2G, 3G, 4G, 5G, we are listening all. So from that perspective, we can easily understand. So in the mobile communication, this 3G, 4G, 5G, we are saying it as the generations. And generations means for a simple person or normal person is about the facilities we are getting in the communication, like speed in 5G will be more, 4G was better, 3G say 4G may better, and so on. So here what we are trying to understand is this is a field where what are the skills are required, and as a students, what are the future possibilities, future options are available, or what are the career options we can say, and how it will help us, the learner, to sustain in life. Sustain means, why I'm saying sustain, because with the advancement of technology, what is happening, the job opportunities which are available are, their demands is changing. Demands means their requirement here means the skills requirement. So like we have heard in the computer science, the Facebook, Microsoft, Google, all these are terminating the students, employees, because now there is a we are seeing that there is a kind of recession is started in the USA. So they have the fear of this recession, and that's why they are terminating, or we can say less opportunities will be in the future, there will be available for the computer science graduates, as we are hearing. In India currently there is no effect, but it will be there. So what are the other things which are available for the even CS students, how he can divert into other areas so that he can sustain or he can switch into another career. So today we are going to discuss what are these industrial revolutions, then what are the skills, technical skills required, what are the job opportunities available in next 5 years, and what are the other career options we have, and above all, what exactly a learner has to learn for this, what are actual exact skills or what are the technologies he has to learn. So these are the points we are going to discuss, and this is the what I was asking is, what is this? Can anybody explain, or have you seen
earlier this? Anyone want to say? Okay, let me say. Now, this is the oldest equipment or machine, we can say, which was used for the grinding of the grains in the older days. So maybe in the ancient time, this was the method which was used. With the advancement in the technology, we can say, as the human is growing, education is growing, then some advancement is taken place. So the first example was really with the help of a manual, means human has to do the complete work. Some advancement takes place, and in this example we can see the water is rotating a wheel, and then wheel can be used to grind the grains. Still, this method is used in the hilly regions, you may surprise to know that this technology is the wheat ka jo aata hai, that is now more costly than the our usual aata. So that is the advancement. We can see how we can see the advancement has been taken place. So manual method, then some level of automation started, and this everyone knows, this is a, normally we call it as aata chakki, and everybody use this one with the help of electricity. So when there was no electricity, there was some mechanical equipments were there which were used, and before that the mechanical equipment bhi nahi the, then the people's were lives in the forest, and phir wo phool patte hi khate the us time pe, right? And then this is the recent times, or we can say in the current scenario, there are huge in the factories, there are huge grain grinding machines are available there. Means we can see, what we can see from these figures, that how the methods of grinding the wheat has been advanced, and now this is the situation. So these basically changes in the existing systems or working style is generally we call it the evolution or the revolution. So first revolution, here we are talking about industrial revolution. It means in the manufacturing industry, where the products are made in the factories, so the methodology and techniques they were using, how it has been changed from one aspect to the next level. So at the end of 18th century, most of the things were mechanical systems were there. Then with the advancement of, say, steam engines and the development or the invention of electricity, this is the second industrial revolution was there at the beginning of the 20th century. So at that time what happened with the invention of electricity, there were motors were developed, and now the manufacturing process has been little bit upgraded from the manual method, mechanical method, to the electrical methods. And in the beginning of the 17th century, the third revolution started with the introduction of IT and computers into the our life. So third industrial revolution was in the 17th century, when robots have been introduced and some level of automation has been started in the factories. And then in the it started in the 2010 industrial revolution. Fourth was started when the internet has been introduced into the manufacturing facilities. So mechanical to electrical to automation to internet, this is how the revolutions has been taken place in the industry. Here means the factory, in which the methods and the techniques which were used to manufacture the product. One example I would like to say here is about the bottle filling plant. Suppose there is a factory of Coca-Cola which daily filled the, say, 10,000 bottles of the cold drinks. So to fill the 10,000 bottles in a day, they require, in the older days, say we can say in the 1910 or 20, there were no automation. So manual methods means there are laborers and workers which used to fill the bottles manually. And when the automation started, this 10,000 bottles can be filled up by, say, 2-3 persons in a day. All the work is done by the machines. No labors were required. With the introduction of internet,
The Industrial Revolution 4, yeah, Industry 4.0, we call it as the era where the maximum use of internet has been involved in the manufacturing process, right from the supply chain to the delivery. Means the demand, user generates the demand, goes to the factory, factory makes the product and delivers to the user. A simple example is of e-commerce site like Amazon, Flipkart. The user places the order and it is a kind of example of Industry 4.0, how the working is taking place. There are lots of, thousands of shops are now connected with the Amazon. You place the order, Amazon sends that information to that shop owners, that shop owners pack the material and then send it to your location. In the Flipkart, Flipkart model is something different than the Amazon. And in the Flipkart, they have the store and they pack the material, maximum products from their store, right? So fourth industrial revolution was from 2010 to, we can say the till date or 2022. So we hear one thing we can observe is that in the 18th century, there was first revolution. In the 20th century, means about in the 2000 years gap, it takes from one revolution to second. From second to third, it takes around 70 years. From third to fourth, it takes around say 30 years. And in the this industry 4.0, this revolution is now changing to the industry 5.0. Means within a 10, not even in 15 years, in the 10 years span, now the revolution is changing. So one thing we can observe here is that now the things are changing so fast, very fast. So what exactly is basically Industry 5.0 is suggesting? So with the advancement of technology, what we are thinking that all the works will be done by the machines, robots. So this was a good thing. We can produce so many things. So lots of production can be done with a few numbers of workers. Means यदि एक कोई factory है जिसमें कि earlier days में 500 workers were doing the work and producing some products. Now 10 times products can be generated, developed with a very, say 500 की जगह 50 workers are only required. So basically technology advancement से एक फायदा ये हुआ कि we have a good products and with large number of products we can develop with few number of workers, means our input cost is less and we can have a more profit. So the things looks like great that machines can be useful for us, but iska jo dusra side kya nikal ke aaya ki we are reducing the chances of employment. Sara kaam machine karenge to aadmi kya karenge fir, wo kahan jayenge? So that was the pain point in the earlier industrial revolution. पहले जो था टेक्नोलॉजी का मतलब यह था कि हमें वी हैव टू डेवलप वेरी फास्ट, वी हैव टू यूज मैक्सिमम, वी हैव टू डू मैक्सिमम यूज ऑफ टेक्नोलॉजी, बट वी डिडंट केयर अबाउट द व्हाट विल बी द फ्यूचर ऑफ अवर ह्यूमन कैपिटल. ये हमारे लोग कहाँ जाएंगे फिर, जब सारा काम मशीनें करेंगी तो ये इनको कौन जॉब देगा? सो दैट वॉज द प्रॉब्लम. सो नाउ द फिफ्थ जनरेशन कंसेप्ट इज देयर विच सेज दैट now the human and the machine should work in collaboration. A concept of called sustainability is to be ensured. जैसे हम environment protection की आजकल बहुत बात होती है, environment को protect करना है, नहीं तो क्या होगा, हमारी earth will have a very huge temperature within say 100 years and everything will be destroyed. But we don't care about it. लगाया जा रहा है हमें एक एसी, 10 AC, 50 AC. No, we are not thinking about के हमारे environment को क्या protection harm है इससे. We are cutting the trees. We are not thinking about how it will affecting our environment. So we are not caring about our environment. We just want कि we should have a large infrastructure हो, बढ़िया road हो, बढ़िया buildings हो. But we are not thinking about the similarly water level in the earth. It is going down and down and down. We are not, कई लाखों साल में वाटर अक्यूमुलेट हुआ था जमीन के अंदर एंड विद इन द 50 इयर्स वी आर टेकिंग इट आउट एंड वेस्टिंग द वाटर, सो इट विल हैव द इम्पैक्ट. सिमिलरली मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री हैज दिस थिंग कि अर्लियर वी आर थिंकिंग अबाउट वी शुड हैव गुड क्वालिटी प्रोडक्ट, फास्ट प्रोडक्ट्स, वी रिक्वायर लार्ज नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स विथ लेस इन्वेस्टमेंट एंड लेस लेबर कॉस्ट. सो उस चक्कर में हमने क्या किया, ये भूल ही गए कि हमारी वर्कफोर्स क्या करेगा, ह्यूमन करेगा क्या, जब सारा काम मशीन करेगी. सो
इंडस्ट्री 5.0 इज बेसिकली सजेस्टिंग कि डोंट थिंक अबाउट ओनली अबाउट द योर सेल्फ, थिंक अबाउट द पीपल्स आल्सो, हाउ दे विल सर्वाइव. यदि उनको जॉब नहीं होगी तो जॉब नहीं होगी, इट मीन्स पैसा नहीं मिलेगा, पैसा नहीं मिलेगा तो हाउ दे विल सर्वाइव. सो इंडस्ट्री 5.0 इज नथिंग बट इट इज सपोर्टिंग द सस्टेनेबिलिटी एंड जॉइंट कोलैबोरेशन ऑफ ह्यूमन विद द मशीन. इट मीन्स व्हाट, इसका मतलब ये हुआ कि मशीनें भी काम करेंगी, वो काम जो ह्यूमन नहीं कर सकते वो मशीन करेंगी. कॉम्प्लेक्स काम है, जैसे एक शुगर फैक्ट्री है, वहां पे बॉयलर है, बॉयलर का टेम्परेचर 1000 डिग्री सेंटीग्रेड है, तो ह्यूमन कैन नॉट गो देयर बिकॉज इट्स अ डेंजरस सिचुएशन. सो देयर वी कैन यूज द, वी कैन टेक द हेल्प ऑफ मशीन्स, और वी कैन से सिंपली से वी कैन टेक द हेल्प ऑफ रोबोट्स और ह्यूमनॉइड. बट जो नॉर्मल काम है, छोटे काम है, द वेयर द मशीन्स आर नॉट रिक्वायर्ड, ह्यूमन कैन डू द वर्क. सो दिस इज हाउ दिस कोलैबोरेशन एंड सस्टेनेबिलिटी कैन बी defended. So in this circle we can see there are lots of things are written here. These are nothing but the technologies which are needed. Ab 5.0 industry 5.0 ka matlab ye nahi hua ki wo sabko naukri mil jayegi. Naukri to tabhi milegi jab knowledge hoga, skill hogi, to wo kya skills chahiye. So here written, it is written big data analytics, augmented reality, cyber security. So these are the three specific areas where the computer science skills are required, IT skills are required. Then there is called additive manufacturing. Additive manufacturing is basically related to mechanical engineering. Industrial Internet of Things, it is basically related to the electronics and electrical systems. Horizontal and vertical integration, it is basically a collaboration of all these technologies. Simulation software related. Autonomous robots, it's a combination of mechanical, electrical, electronics, computer, IT, and all these things. It means what? It means a person who has the knowledge of all these technologies, means usko CS ka bhi expert hona chahiye, usko mechanical ka bhi, electrical ka bhi, electronics ka bhi, tabhi wo ek sustainable career bana sakta hai in the future. It means what? Now, there is no specific branch concept will be exist. कुछ सालों में अभी यदि आप सुन रहे हो कि ये ब्रांच है वो ब्रांच है, तो this will not be there in the future. It will be, if somebody is doing say BTech, so BTech is sufficient and he has to learn as much as all the different types of engineering fields to sustain in life. Because इसका main reason क्या है कि आज एक technology available है, कल वो use नहीं होगी. So the person who has many expertise in different areas can only be useful for the industry. Instead of say कि यदि आपने एक बार यदि हम government job की बात करें कि एक bank में job लग गई तो साल जिंदगी भर उसको सिर्फ नोट ही गिनना है, तो in the private sector it will not be a sustainable things. तो दो चीजें यहाँ से निकल के, एक तो ये कि आपको कई सारी fields का expert होना पड़ेगा, पहली चीज. दूसरा, आपको इस मेंटेलिटी के साथ भी रहना पड़ेगा कि आज ये टेक्नोलॉजी यदि खत्म हो रही है तो हमको दूसरी टेक्नोलॉजी लर्न करने के लिए वी हैव टू बी रेडी. दो चीजें, मींस इट मींस व्हाट, इट मींस कि नाउ द लर्निंग कैन नॉट बी एंडेड, थ्रू आउट द लाइफ वी हैव टू लर्न द स्किल्स. एक काम आपने सीख लिया, यदि आपको स्कूटर ठीक करना आता है तो वो छोटे लेवल पे आप गैराज चला सकते हो जिंदगी भर स्कूटर, लेकिन स्कूटर वाले को भी अब जब सब पेट्रोल डीजल पेट्रोल के स्कूटर खत्म हो जाएंगे और सारे इलेक्ट्रिकल आ जाएंगे, तो उस मिस्त्री को भी नई चीज सीखनी पड़ेगी. इट मींस टू सर्वाइव इन दिस वर्ल्ड वी हैव टू रेडी टू लर्न द न्यू थिंग्स अगेन एंड अगेन. सो सम ऑफ द क्लियरिटी अबाउट दिस इंडस्ट्री 5.0, जैसे मैंने बोला कि ये कोलैबोरेशन की बात करता है. सो पीपल वर्किंग अलोंगसाइड रोबोट्स एंड स्मार्ट मशीन्स, मींस इन द फैक्ट्री देयर विल बी मशीन्स विच आर स्मार्ट. स्मार्ट मींस जिसको हम बोल सकते हैं AI का उसमें यूज हो रहा है, उसमें IT का यूज हो रहा है, सेंसर्स का यूज हो रहा है, एंड द मशीन्स आर कैपेबल ऑफ डूइंग देयर ओन, बट द पीपल विल आल्सो बी इन्वॉल्व्ड देयर, राइट. सो रोबोट्स बेसिकली हेल्पिंग ह्यूमंस. तो अब इसमें स्किल की बात कहाँ पे आई, तो आप कोई भी ह्यूमन मशीन कोई तो यूज करेगा, रोबोट भी कोई मशीन ह्यूमन ही बनाएगा. सो टू डिजाइन द रोबोट्स यू रिक्वायर टू लर्न द स्किल. To develop the software for the robot, you should have IT skills. To make the mechanical changes, you should have mechanical skills.
So lots of things are there. So basically it is what it is called HMI, human machine interaction, the personalizable HMI revolution. It means what? Collaboration. I am saying again and again, collaboration means what? The joint working of the human and the robots. So it has been summarized here, the all the revolutions 1.0, 2.0, even one was there, 3.5 was also there at that time called globalization. Like in the India 1991 mein, India has allowed the outer companies industries to invest in India, so that is called globalization. Then 4.0 we call it as digitalization, or we as we are discussing ki internet ka use hua tha. So 5.0 is the future, personalization. It means collaboration, sustainability, the joint efforts of humans and the robots. And one more thing is there called personalization. Word ka yahan pe meaning kya hua ki, like for example, से हम यदि इसको समझे, अभी हम जाते हैं कोई शोरूम पे कार देखने के लिए, तो वहां पे कार पहले से अवेलेबल है, फैक्ट्री में बन रही है, उसके फीचर्स वगैरह वेल डिफाइंड है, आपको वो बताएंगे कि व्हाट आर द फीचर्स, दीज आर द फैसिलिटीज अवेलेबल, नाउ इट इज योर चॉइस टू परचेस इट और नॉट, द डिजाइन, द कलर एंड सो मेनी वेरियंट्स आर अवेलेबल, यू कैन चूज और यू डोंट. देन व्हाट विल हैपन, यू विल गो टू द अनदर शोरूम, इन द अनदर कंपनी शोरूम, एंड देन अगेन यू विल सर्च. सो आपकी पर्सनल चॉइस नहीं है, जो कंपनी बना के दे रही वो हमें एक्सेप्ट कर रहे हैं कि हम चॉइस देख रहे हैं कि इसका अच्छा है या उसका अच्छा है. यदि हम कोई चाहते हैं, अपनी तरह से कोई कार बनाना चाहते हैं, देट इज कॉल्ड पर्सनलाइजेशन. इट मीन्स वॉट, द यूजर डिसाइड द डिजाइन, वॉट शुड बी द कलर. यदि मेरे पास सपोज करो मारुति की कोई गाड़ी है, सपोज करो ब्रेजा जो अभी आ रही है वो मुझे अच्छी नहीं लग रही, तो यदि मैं उसमें अपना कुछ डिजाइन चेंज कराना चाहता हूँ, सो इंडस्ट्री 5.0 इज सपोर्टिंग दैट पर्सनलाइजेशन. इट मींस कि यू कैन गिव द इनपुट्स, इंडस्ट्री विल सी, फैक्ट्री विल सी व्हाट कैन बी डन. सिमिलरली इन द मॉल्स में भी आप जाते होंगे, तो कई जगह आजकल लगा होता है कंप्यूटर, जहाँ पे यू कैन चूज द डिजाइन, वहां पे यू कैन, there are lots of possibility means available garments हैं. यदि आपको कोई पसंद नहीं आ रहा है, तो वहाँ पे स्क्रीन के सामने आप खड़े होकर अपनी सजेस्ट कर सकते हैं, एंड द फैक्ट्री विल प्रिपेयर द गारमेंट्स एज पर योर चॉइस. सो दैट इज कॉल्ड पर्सनलाइजेशन. सो एडवांसमेंट ऑफ टेक्नोलॉजी इज टेकिंग प्लेस विद दिस. सो इसका एम क्या है 5.0 का, सपोर्टिंग नॉट सुपरसीडिंग. मींस मशीन्स को सपोर्ट तो करना है, बट ह्यूमन से आगे नहीं निकलने देना है. 5.0 इज अबाउट फाइंडिंग द ऑप्टिमल बैलेंस ऑफ इफिशियंसी एंड प्रोडक्टिविटी. मशीन्स का और ह्यूमन्स का मैक्सिमम यूटिलाइजेशन करके कैसे बैलेंस वे में मैक्सिमम आउटपुट वी कैन टेक. इसके इम्पैक्ट क्या होंगे इंडस्ट्री 5.0 के, दिस हैज द इफेक्ट ऑन सर्विसेज एंड बिजनेस मॉडल्स. जो करंट बिजनेस मॉडल्स है वो चेंज हो गए, जैसे मैं अभी बताया एग्जाम्पल, आप ऑर्डर जब हम प्लेस कर रहे हैं वो पर्सनलाइज भी हो सकता है कुछ, बहुत सारे केसेस में, और स्टार्ट भी हो गया है. प्रॉफिटेबिलिटी ऑफ बिजनेस 5.0 विल हेल्प इन इंक्रीजिंग द प्रॉफिटेबिलिटी. प्रॉफिटेबिलिटी मीन्स यहाँ पे हम उसको कैसे बोल सकते हैं कि यदि आपकी कोई चॉइस की कार बना के दे रहा है, तो नेचुरल सी बात है वो नॉर्मल कार से उसका कॉस्ट भी ज्यादा चार्ज करेंगे, बिकॉज वो एक बैच में से 1000 कार्स बना रहे थे, एक ही टाइप की, उनको कॉस्ट कम पड़ रही थी, और यदि पर्सनलाइज आपके लिए बनाएंगे तो उसमें उनको बेनिफिट्स भी ज्यादा होंगे. रिलायबिलिटी एंड कंटिन्यूस इंक्रीज ऑफ इफिशियंट प्रोडक्टिविटी. इट मीन्स वॉट, प्रोडक्टिविटी का मीनिंग यहाँ पे ये है कि इफ ए मशीन इज प्रोड्यूसिंग ए बॉटल फिलिंग प्लांट इज देयर, एंड सपोज करो वहाँ पे 10,000 बॉटल्स फिल हो रही है डेली, और उस 10,000 में मान लो कि 100 बॉटल्स ऐसी निकल रही जिसका कैप सही से नहीं लगा, जिसपे सील नहीं लगी, जिसपे रैपिंग सही से नहीं हुई, सो दैट इज ए लॉस टू द कंपनी. सो इफ यू आर इंट्रोड्यूसिंग इंडस्ट्री 5.0, सो इट विल हेल्प टू रिड्यूस दैट लॉस. 100 बॉटल्स हो सकता है वो 50 बॉटल्स पे ही आ जाए. सो देन आईटी सिक्योरिटी, मोर एंड मोर साइबर सिक्योरिटी एप्लीकेशंस विल बी इन्वॉल्व, सो इट विल इंक्रीज द सिक्योरिटी. मशीन एंड ह्यूमन सेफ्टी, इसका क्या मतलब हुआ, व्हेन अ लेबर इज वर्किंग इन द फैक्ट्री, देयर आर, जब हेवी मशीन से काम करते हैं तो सेफ्टी के भी बहुत सारे इश्यूज आते हैं, और सेफ्टी का ध्यान में रखने के लिए बहुत सारे रूल्स रेगुलेशंस भी हैं. बट जब कोलैबोरेशन में काम करेंगे, सो हैवी वर्क विल बी डन बाय मशीन्स एंड द लेस
risky work will be done by the human. So both will have the safety. Product life cycle increases. So what is product life cycle? So product life cycle is basically when a company makes a product, suppose करो एक washing machine बनाए. वॉशिंग मशीन की एक लाइफ वो डिसाइड करते हैं कि वो कितने साल तक चलेगी. से उन्होंने डिसाइड कर दिया 10 years. सो कंपनी कैन से कि दिस मशीन विल वर्क प्रॉपरली अप टू 10 years विदाउट एनी प्रॉब्लम. उसके बाद हमारी कोई गारंटी नहीं है. सपोज हमारे मोबाइल फोन की भी बात करते हैं. मोबाइल फोन का जो टच स्क्रीन है उसका भी लाइफ साइकिल होता है. एंड इट इज नॉट बाय द ड्यूरेशन, इट इज डन कैलकुलेटेड थ्रू द टच. कितने 1000 times हम इसको मैक्सिमम टच करेंगे कि स्किन खराब हो जाएगी. सो विद द हेल्प ऑफ 5.0 दिस लाइफ साइकल्स ऑफ द प्रोडक्ट विल आल्सो इंक्रीज. एक एग्जांपल और यदि हम बात करें मारुति 800, यदि आपने सुना हो एक प्रोडक्ट मारुति 800 करीब 25 से 30 साल तक एक ही कार वो बनाते रहे और खूब बेची उन्होंने. लेकिन अब क्या सिचुएशन, इतना कॉम्पिटिशन है कि हर 6 महीने में उनको नया नया मॉडल लॉन्च करना पड़ रहा है बिकॉज ऑफ द कॉम्पिटिशन. तो प्रोडक्ट की लाइफ क्या हो गई, मारुति 800 की लाइफ साइकिल कितनी थी, 10-30 साल तक. एक कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से हम बता रहे हैं कि उसके प्रोडक्ट उन्होंने जो डिजाइन किया वो 30 साल तक उन्होंने बना के बेची उस टाइप की गाड़ियां. लेकिन अब उनको हर 6 महीने में नया नया मॉडल लॉन्च करना पड़ रहा है. इंडस्ट्री वैल्यू चेन एनवायरमेंट इम्पैक्ट डिक्रीजेस, इट मीन्स वॉट. इसका सिंपल एग्जाम्पल हम अमेजन से ही देख सकते हैं कि हम वी कैन ट्रैक द अवर ऑर्डर्स. सो ये हाउ इट इज पॉसिबल, विद द हेल्प ऑफ टेक्नोलॉजी. पूरा IT का यूज करके वी कैन ट्रैक द रियल टाइम लोकेशन की अभी कहाँ से चल दिया है, कहाँ पहुंचा है, यहाँ पे कब आएगा एंड सो ऑन. सो वैल्यू चेन जो सप्लाई चेन मैनेजमेंट में ये वैल्यू क्रिएट हुआ. वर्कर्स एजुकेशन स्किल एंड इनोवेशन इन्वॉल्वमेंट इंक्रीजेस. सो हाउ इट विल इंक्रीजेस, विद द हेल्प ऑफ स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम. सोशियो इकोनॉमिक फैक्टर्स इंप्रूवमेंट मीन्स वॉट, इट मीन्स एज मोर एंड मोर टेक्नोलॉजी विल बी डेवलप्ड, द इकोनॉमिक कंडीशंस ऑफ द ह्यूमंस विल इंक्रीज. इकोनॉमिक कंडीशन अच्छी होगी तो हमारा क्या होगा, सोशल स्टेटस बढ़ेगा, हमारा बढ़ेगा तो कंट्री का बढ़ेगा. सो दिस इज हाउ दिस इम्प्रूवमेंट इन द इकोनॉमी विल ऑल्सो बी टेक्स प्लेस. सो कॉस्ट ऑप्टिमाइजेशन विल ऑल्सो बी देयर, मीन्स वॉन्ट्स कैसे कम से कम खर्चे में हम अच्छी चीज बना सकते हैं. राइट, देन टेक्नोलॉजी की हम बात कर रहे थे. तो यदि हम एक इसको इंडस्ट्री 4.0 को जनरली बोलते हैं साइबर फिजिकल सिस्टम्स. तीन कोई भी प्रोडक्ट या कोई भी टेक्नोलॉजी को हम यूज कर रहे हैं. सो 3 layers वी जनरली डिफाइन. फॉर द लोएस्ट लेयर इज कॉल्ड द सेंसिंग लेयर. सेंसिंग लेयर मीन्स परसेप्शन लेयर वेयर इन्फॉर्मेशन इज कलेक्टेड थ्रू सेंसर्स, RFID, एक्चुएटर्स एंड द GPS. जैसे हम टोल पे जाते हैं, टोल पे जाके रुकते हैं तो ऊपर एक RFID एंटीना लगा होता है. वो RFID एंटीना क्या कर रहा है, हमारे जो बारकोड लगा हुआ है गाड़ी के ऊपर उससे वो सिग्नल को रिसीव करके एंड इट एनालाइजेस इट एंड इन्फॉर्मेशन को कन्वर्ट करता है कि ये किस गाड़ी का नंबर है और उससे जो हमारा अकाउंट लिंक है उससे फिर वो अमाउंट डिडक्ट होता है. तो दैट इज RFID इज बेसिकली ए सेंसर. देन इट्स अब तो इन्फॉर्मेशन इज सेंस्ड. देन ट्रांसमिशन लेयर, तो Wi-Fi, ब्लूटूथ, एक्सेस पॉइंट, राउटर, इंटरनेट के थ्रू. तो हम जब बात करें कि वो अकाउंट से उसने डिडक्ट द अमाउंट, तो वो सब कैसे हुआ, तो वो आगे पूरा कनेक्टेड है थ्रू द इंटरनेट. एंड एप्लीकेशन लेयर, तो जैसे मैंने टोल का एप्लीकेशन एक एग्जाम्पल बताया, टोल बूथ इज वन ऑफ द एप्लीकेशन. स्मार्ट फैक्ट्री, स्मार्ट सिटी, स्मार्ट बिल्डिंग, आजकल हर चीज स्मार्ट हो रही है, स्मार्ट ट्रांसपोर्टेशन, स्मार्ट हेल्थ. सो ऑल दिस आर द एप्लीकेशंस ऑफ दिस टेक्नोलॉजी. देयर आर वेरियस डिजाइन प्रिंसिपल्स आर देयर. वन इज कॉल्ड इंटरऑपरेबिलिटी. इंटरऑपरेबिलिटी मीन्स वर्क पीस, कैरियर्स, असेंबली स्टेशन एंड प्रोडक्ट्स आर बेसिकली द कनेक्टेड टू ईच अदर. कोई भी ऐसा नहीं है कि सब अलग अलग काम कर रहे हैं. राइट, दे वर्क इन ए कनेक्टेड मैनर. इट मीन्स वॉट, वंस द फर्स्ट इज वर्क इज कम्प्लीटेड देन द सेकेंड विल वर्क. When the second will completed, third will be activated. तो ये तो मैंने इस example में बताया कि कहीं assembly हो रही है. इसी तरह से technology का भी हम बात करते हैं कि they work in the interoperable mode. Virtualization. Virtualization means what? The monitoring of the factory can be done at any location. It means what? जैसे आजकल हम CCTV की बात करते हैं कि हर जगह CCTV लगे हुए हैं and we monitor the area. सिमिलरली फैक्ट्री में CCTV लगा के आप एरिया को मॉनिटर कर सकते हैं, लेकिन मशीन की कंडीशन को मॉनिटर करना है तो दैट इज डन थ्रू सेंसर्स एंड दैट इज द पार्ट ऑफ वर्चुअलाइजेशन. मीन्स
कॉपी ऑफ स्मार्ट फैक्ट्री, उसका पूरा डिजिटल मैप अवेलेबल होगा आपके लैपटॉप पे, स्मार्टफोन पे, एंड यू कैन मॉनिटर द कंडीशंस ऑफ द मशीन्स, कितना काम किया है, कितना काउंटिंग हुआ, सब. डिसेंट्रलाइजेशन, डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब यहाँ पे होता है कि द वर्क हैज बीन डिवाइडेड इनटू स्मॉल स्मॉल पार्ट्स, रियल टाइम कैपेबिलिटी टू कलेक्ट एंड एनालाइज डेटा एंड प्रोवाइड द इनसाइट्स इमीडिएटली. मीन्स रियल टाइम कैपेबिलिटी मीन्स व्हाट, सपोज करो एक कोई फैक्ट्री है, कोका कोला का एग्जांपल ले लेते हैं कि वर्ल्ड में उसकी मान लो 500 फैक्ट्रीज है पूर ऑल ओवर द वर्ल्ड, एंड इट्स ओनर कैन इज एबल टू नो फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड विद इन अ टाइम कि आज यहाँ पे कितना प्रोडक्शन हुआ, कितना पेंडिंग है, कितनी लेबर आई है, कितने वर्कर्स आए हैं, कितनी डिमांड है, कितनी सप्लाई हो जाएगा, कितना पेंडिंग रहेगा, कितना रॉ मटेरियल अवेलेबल है, कितने की जरूरत है, कितना ऑर्डर करना है. Everything is can be analyzed on a real-time basis. Service orientation means offering of services through Internet of Services. जैसे हमारे e-commerce की बात कर रहे हैं, that is Internet of Services. Modularity means flexible. It means what? जो factory पहले लगाई जाती थी वो fix हो गई कि एक product बनाना है तो एक ही product बनेगा, उससे आप कुछ और नहीं बना सकते हैं. But now this smart factories will have the flexibility. It means you can make the new product with the very small changes in the machines. It is impacting. अब जब technology में advancement आएगा तो it will impact all the aspect of value chain. Value chain का मतलब यहाँ पे हो गया कि when a product is made, it is used by someone. अब से एक product बनाने से कितने लोग effect होते हैं. एक तो वर्कर है, उसको जॉब मिली, उस वर्कर ने किसी रॉ मटेरियल को यूज किया तो वो रॉ मटेरियल जहां से आया उसकी लाइफ चेंज हुई, उसको काम मिला. जिस यूजर को वो चाहिए, जिस यूजर ने उसको ऑर्डर किया तो जिस प्लेटफॉर्म के थ्रू ऑर्डर किया, सपोज को ई कॉमर्स वेबसाइट से किया, तो वो एक वहां पे एक जॉब अपॉर्चुनिटी जनरेट हुई. इट मीन्स वॉट, विद द डेवलपमेंट ऑफ टेक्नोलॉजी एक चीज तो क्या हो रही है, ट्रांसपेरेंसी आ रही चीजों में, फास्ट ट्रेकिंग इज अवेलेबल, दूसरा लाइफ स्टाइल चेंज हो रही है, तीसरा मॉनिटरिंग इज मोर एक्यूरेट, एनालिसिस डिसीजन कैन बी डन विद इन ए स्मॉल टाइम पीरियड, राइट. सो एवरी एस्पेक्ट ऑफ प्रोडक्ट डिजाइन, डेवलपमेंट, मैन्युफैक्चरिंग, ऑर्डर, डिस्पैच, सब चीजों में क्या आ रहा है, टेक्नोलॉजी की हेल्प से वी कैन क्रिएट द वैल्यू. दीज आर द क्या क्या फायदे हैं इसके. रोबोट असिस्टेड प्रोडक्शन मीन्स वी कैन यूज द वी कैन टेक द हेल्प ऑफ रोबोट्स फॉर द प्रोडक्शन सिस्टम. प्रेडिक्टिव मेंटेनेंस, इसका मतलब क्या होता है कि जब हमारी गाड़ी खराब होती है तब हम उसको ठीक करवाने के लिए जाते हैं, बट यदि आपको पहले से यदि इन्फॉर्मेशन मिलती रहे कि इतने दिन बाद आपकी ये चीज खराब हो सकती है, इसके चांसेस इतने परसेंट हैं, इतने दिन तक और चल सकती है, तो यू कैन उसको पहले से ही प्रेडिक्ट कर सकते हैं मेंटेनेंस को, एंड यू कैन अवॉइड इट, या उसको आप पहले रिपेयर करा ले और चीजें ज्यादा खराब उससे पहले ही ठीक करा ले, क्योंकि एक चीज के खराब होने से दो चीजें और चीज खराब होती है. सो प्रेडिक्टिव मेंटेनेंस इज वन ऑफ द बेस्ट एडवांटेज ऑफ द इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन. मीन्स इन द फैक्ट्री जो मशीन यूज हो रही है उसमें आपको पता है कि इसकी लाइफ यदि 1 लाख सपोज करो टच की थी, तो यू कैन मॉनिटर कि 90,000 हैज बीन डन एंड ओनली 10,000 हैज बीन रिमेन, तो आपको उसको टाइम से पहले ही रिप्लेस कर देना है. एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग, मशीन एज अ सर्विस, बिग डेटा ड्राइव, प्रोडक्शन लाइन सिमुलेशन, स्मार्ट सप्लाई नेटवर्क, तो दीज आर सम ऑफ द इम्प्लीकेशंस वी कैन से या इम्पैक्ट्स विल बी देयर. अमेजन का एक एग्जांपल लेते हैं कि वहां पर रोबोट्स 2013 में लेस देन 5,000 थे एंड टिल 16 इट इज मोर देन 45,000. तो कहने का मतलब हुआ कि द रोबो यूज ऑफ टेक्नोलॉजी हैज बीन इंक्रीजिंग इन अ वेरी फास्ट वे. इम्पैक्ट सब पे होगा, इकोनॉमी पे होगा, इंडिविजुअल पे होगा, सोसाइटी पे होगा, नेशनल एंड ग्लोबल लेवल पे होगा एंड बिजनेस लेवल पे होगा. स्किल्स की बात कर रहे हैं हम, तो 2015 में वी वेयर थिंकिंग ऑफ कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स, कोऑर्डिनेटिंग विथ अदर्स, पीपल मैनेजमेंट, क्रिटिकल थिंकिंग, निगोशिएशन, क्रिएटिविटी. सो दीज वेयर द एक्सपेक्टेड स्किल्स इन 2015. इन 2020 जब इंडस्ट्री 5.0 की बात होना स्टार्ट हुआ, सो नाउ द यू कैन सी द ऑर्डर ऑल्सो. कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स स्टिल वॉज देयर, स्टिल इट इज हियर, दोनों में चाहिए ये, दिस इज द एबिलिटी. देन क्रिटिकल थिंकिंग इन द 2015 इट वॉज एट रैंक 4, बट नाउ इट इज अप टू
टू मीन्स आपको क्रिटिकल थिंकिंग कैपेबिलिटी शुड बी देयर. क्रिएटिविटी वॉज एट 10th पोजिशन, नाउ इट इज एट 3rd पोजिशन. मीन्स दीज आर द स्किल्स विच आर एक्सपेक्टेड फ्रॉम ए फ्रेशर. सो मीन्स स्किल रिक्वायरमेंट इज ऑल्सो चेंजिंग विद द टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट. इंडियन कॉन्सेप्ट पर्सपेक्टिव के हिसाब से बात करें, सो विद द इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन स्किल्स भी नहीं चाहिए, बट देर इज अ गैप इन द एक्सपर्ट्स पर्संस एंड द जॉब अवेलेबल. सो दिस इज हाउ परसेंटेज ऑफ फॉर्मली स्किल्ड वर्कफोर्स. साउथ कोरिया में 96% स्किल्स हैं इस काम के लिए और इंडिया में 4.7% ही अवेलेबल है. राइट, इंडिया हैज अबाउट 50 करोड़ वर्कफोर्स. इट मींस व्हाट, 50 करोड़ लोग हमारे यहाँ जो काम करते हैं लेकिन उनमें स्किल नहीं है. लेबर का काम ज्यादा है उनका, स्किल्ड वर्कर्स आर रिक्वायर्ड. सो इट मींस व्हाट इज द मैसेज इज हियर इज देयर इज अ ह्यूज अपॉर्चुनिटी अवेलेबल टू गेट एक्सपर्टाइज इन दिस एरिया सो दैट ह्यूज जॉब अपॉर्चुनिटीज विल बी अवेलेबल. 133 million jobs were required in by 2022, and the top emerging skills were data analytics, naturally science, computer science background, AI, general and operation managers, software development, sales and marketing, big data, digital transformation, new technology specialists, organizational development. It means what? Most of दो चीजें इसमें clear cut दिख रही हैं कि software means computer science. And sales, marketing and sales. These were the two top emerging technologies which has the job opportunities available. But with the time, when there is a recession will start, these opportunities will be get away. So what other options we have? Along with our existing skills, we should also learn the additional skills which are required in the industry 4.0 and 5.0 implementation. Industry 5.0 technically is not suggesting anything, it is just suggesting the sustainability aspect. The technical skills required in 4.0 are same are also required in the 5.0, jaise 3D printing hai, robotics hai, augmented reality hai. So this percentage wise hiring managers, so 46% where जो रिक्रूटमेंट हुए उसमें augmented reality के हैं, 3D printing के 52%, robotics के 15%. So percentage wise we can see कि big data processing in 2020-21, 70% peoples were recruited for these jobs. As an skilled person for the manufacturing industry, there are various terminologies or the type of engineers required. Control engineer, automation engineer, validation, system engineer, data scientist, robotics, IT, UI, project manager. All these different skill type of designations are available, and the related skills or we can say branch of engineering they must be from in the current scenario. Now, हमने ये बात तो की कि industries में जाने के लिए हमको बहुत सारी skills होनी चाहिए. तो basic skills क्या हो सकती हैं? एक स्टार्टिंग लेवल पे, एक बिगिनर लेवल पे व्हाट यू शुड लर्न. एक फैक्ट्री में जब मशीन्स काम कर रही है तो मशीन्स को चला रहे हैं यूजर, लेबर, वर्कर, बट उस मशीन्स को मेंटेन करना, ऑपरेट करना, उससे मैक्सिमम आउटपुट लेना, ऑल दिस कम्स अंडर द इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन टेक्नोलॉजीज. सो ऑटोमेशन इज व्हाट, प्रोसेस ऑफ फॉलोइंग अ प्री डिटरमाइंड सीक्वेंस ऑफ ऑपरेशंस. मींस वंस वी हैव डिफाइंड अ प्रोसेस देन मशीन विल डू maximum work and minimum work or no work will be done by the human. Right? क्यों automation की जरूरत क्या है? Labor productivity बढ़ानी है. A person who starts work from at say 9 AM तो 2 घंटे में थक जाएगा, 3 घंटे में, तो जो उसकी capability है with the time कम होती जाएगी तो quality भी कम होगी. तो machine के साथ ऐसा नहीं है, एक बार आपने machine को on करते हैं तो same quality के साथ it will work. So lots of advantages of doing automation, low labor cost भी है, labor shortages की problem को भी solve कर सकते हैं, worker की safety will increase, product quality will increase, manufacturing time will be increase, reduces. Right? So automation क्यों किया? These were the advantages. Similarly, it has the social problems को भी solve करेगा. Automation के फायदे क्या हुए? यदि आपका कम खर्चा लग रहा है,
ज्यादा प्रोडक्ट बन रहा है तो नेचुरल सी बात है आपका प्रॉफिट विल आल्सो इंक्रीज। सो उसको यदि हमको समझना है कि एक फैक्ट्री में काम होता कैसे है, मैन्युफैक्चरिंग होती कैसे है, सो ऑटोमेशन के फॉर्म में यदि हम देखें कि ऑटोमेटिक मशीन काम कैसे कर रही है, सो इट इज टेकिंग द इन्फॉर्मेशन फ्रॉम द सेंसर्स एंड देन इट इज गिविंग टू द मशीन, मशीन इज डूइंग द ऑटोमेशन कंट्रोल, दैट इज कॉल्ड लेवल वन। देन कॉल्ड सुपरवाइजरी कंट्रोल, इट मीन्स the monitoring of the working of the machine, and then production controls means there are several machines and they are doing individual machines is doing some work, then comes the at enterprise level. Jaise ek I am ITC ka example hai, ITC is it makes lots of food products, it makes books copies, it makes cigarettes and tobacco products also, means they have lots of businesses, so that is enterprise level. Enterprise level monitoring is done through IT, production and control is done through with the help of IT internet ke through, supervisory control it is done with the help of electronics, computer thing, and automation control it is made up of electronics, electrical, mechanical, sensors and actuators are the combination of electrical and mechanical parts, right? There can be various types of automation. One is called programmable fixed automation, means जैसे मारुति 800 की जब फैक्ट्री लगी होगी तो उन्होंने एक बार मशीन लगा दी और उन्होंने 20-25 साल तक सेम मशीन से सेम प्रोडक्ट बनाया, कुछ भी चेंज नहीं करना, दैट इज कॉल्ड फिक्स्ड ऑटोमेशन। वंस द मशीन हैज बीन फिक्स्ड, सेम प्रोडक्ट इट विल मेक फॉर अ लॉन्गर ड्यूरेशन ऑफ टाइम। देन प्रोग्रामेबल ऑटोमेशन मीन्स विदाउट चेंजिंग इन द हार्डवेयर ऑफ द मशीन, जस्ट चेंजिंग इन द प्रोग्राम वी कैन डू अनदर टास्क, सो दैट इज कॉल्ड प्रोग्रामेबल ऑटोमेशन। फ्लेक्सिबल ऑटोमेशन मीन्स व्हाट, flexible means without and very very less changes changing in the in means machine components we can do the another job, so that is flexible. Integrated means combination of all this. This is one of the example, is there is a conveyor belt aur usme product aa raha hai aur yahan se usko short karna hai, so there is a cylinder which activates and it pushes the product to go in the another direction. So this is one of the a simple example of a industrial automation applications. So there is a sensor, there is a cylinder and there is a conveyor. These three things are there. जैसे ये कोई एक सोफा बनाने की फैक्ट्री में उस सोफे की स्ट्रेंथ को चेक करना है तो उसमें ह्यूज प्रेशर इज रिक्वायर्ड, तो एक सिलेंडर इसमें वी कैन सी एंड इट इज गिविंग द वेट टू द सोफा एंड उसको टेस्ट करते हैं कि ये किस स्ट्रेंथ तक ये झेल सकता है। So for this purpose you can design a automation system. Then a bus के एक विंडो हो सकती है जो ऊपर जनरली हम छत में देखते हैं, विंडो को खोलने के लिए there is a cylinder is placed there. Then कोई प्रोडक्ट है जिसपे पेंट होना है, उसको वार्निश में रखना है, तो उसके लिए हम ऑटोमेशन सिस्टम बना सकते हैं। हमने एक ट्रे में एक प्रोडक्ट को रख दिया है एंड देन सिलेंडर विल टेक इट टू द बकेट जहाँ पे उसमें पेंटिंग होगा या वार्निशिंग होगा एंड देन इट इज टेकन बैक। तो यहाँ पे आदमी काम नहीं कर रहा है, यहाँ पे ये मशीन काम करेगी, अपने आप उसको नीचे ले जाएगी, एक सर्टन स्पेसिफाइड टाइम पीरियड तक उसको अंदर रखेगी और उसके बाद फिर से वापस बाहर निकाल लेगी। दिस इज अनदर एग्जाम्पल ऑफ डीलिंग, किसी प्रोडक्ट में डील करना है तो प्रोडक्ट इज कमिंग ऑटोमेटिकली ऑन टू द प्लेस एंड द सिलेंडर इज पुशिंग इट ऑन टू द पोजिशन जहाँ पे ड्रिलिंग होनी है। दिस इज अनदर एग्जाम्पल ऑफ स्टैम्पिंग, जब कोई प्रोडक्ट बनता है तो उस पर स्टैम्प लगानी होती है, सील लगानी होती है, तो दिस इज एन अनदर, एक रैक है जिसमें बहुत सारे प्रोडक्ट्स रखे हुए हैं एंड उसके बैक साइड में वेयर द जेड वन इज रिटन दैट इज सिलेंडर, दिस सिलेंडर वर्क्स ऑटोमेटिकली, मीन्स हमने उसको पीछे से कंट्रोल कर रहे हैं और एक बार ऑटोमेशन कर दिया तो हर 10 सेकेंड में क्या करेगा, इट विल पुश एंड प्रोडक्ट विल कम ऑन टू द सील्ड पोजिशन, जेड टू साइड में आएगा, फिर ये हट जाएगा, फिर दूसरा आएगा, फिर तीसरा आएगा, सो दिस इज हाउ ऑटोमेशन विल वर्क। अब जब हम बात कर रहे थे सिलेंडर की, या इन दिस फोटोग्राफ वी कैन सी देयर इज ए जेसीबी मशीन इज देयर, सो दिस जेसीबी मशीन का जो ये फ्रंट का पार्ट है जो ये किसी वेट को लिफ्ट कर रहा है, सो टू लिफ्ट दिस वेट देयर इज ए नीड ऑफ पावर, वो पावर कहाँ से आएगी, सो दैट पावर इज कमिंग थ्रू अ सिलेंडर, उस सिलेंडर के अंदर क्या है, देयर इज ए ऑयल, सो ऑयल प्रेशर के साथ सिलेंडर में जब जाता है तो वो उस आर्म को ऑपरेट कर रहा है, राइट। जैसे हम हमारी हैंड को मूव करते हैं तो अवर ब्रेन इज गिविंग द कंट्रोल सिग्नल टू द अवर आर्टरीज, जो मोटर आर्टरीज है उसको इंफॉर्मेशन आती है
और उसके अकॉर्डिंगली हमारा हैंड मूवमेंट होता है। इसी तरह से यहाँ पे हम वो कंट्रोल कौन ड्राइवर इज कंट्रोलिंग थ्रू लीवर टू दिस आर्म, लेकिन इसमें पावर किसके थ्रू आ रही है, ऑयल के थ्रू आ रही है, तो दैट इज कॉल्ड हाइड्रोलिक टेक्नोलॉजी। जैसे इन दिस फैक्ट्री वी कैन सी देयर आर लॉट्स, इट्स अ कार असेंबली लाइन, सो लॉट्स ऑफ रोबोट्स आर देयर एंड दे आर डूइंग ऑल द वर्क, वेरी नोबडी इज, वी कैन सी ह्यूमन इज नॉट अवेलेबल देयर, मोस्ट ऑफ द रोबोट्स आर वर्किंग ऑन देयर ओन, राइट। सो पावर को एक हाइड्रोलिक सिस्टम वर्क कैसे करता है, तो वी कैन द कंपोनेंट्स ऑफ इट इज हाइड्रोलिक पंप है, मोटर है, कंट्रोल वॉल्स है, प्रेशर कंट्रोल वॉल्व, फ्लो कंट्रोल वॉल्व एंड द एक्चुएटर्स। We cannot go into the detail of this because of the shortage of time. It's basically a 6-month course is there. Here we can learn hydraulic, pneumatic and all these things. But just I wanted to show you the photograph, the components which are used. So this is basically a motor and pump system. हमने घर में भी देखा है मोटर लगी होती है, उसके आगे पंप लगा होता है। तो दिस पंप इज मेनली क्रूशियल थिंग, इसकी डिजाइन क्रूशियल है। इससे आपको कितना वेट उठाना है, 1 क्विंटल उठाना है, 1 टन और 10 टन और 50 टन, तो डिपेंड्स ऑन द डिजाइन ऑफ दिस मोटर एंड द पंप सिस्टम। वेरियस टाइप्स ऑफ पंप्स आर अवेलेबल, लिस्ट इज गिवन हियर। देन टू कंट्रोल द डायरेक्शन, वो जो जेसीबी की आर्म है वो आगे जाएगी, पीछे जाएगी, ऊपर नीचे, सो दैट इज डन थ्रू द हेल्प ऑफ वॉल्स। सो दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ वॉल। ड्राइवर के हाथ में ये लीवर होता है और नीचे ये सिस्टम इस तरह का लगा होता है। तो इनकी कंस्ट्रक्शन कैसे होती है, इनको कनेक्ट कैसे करते हैं, इनको रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, सो दीज आर द सिंबल्स विच आर यूज्ड। सिमिलरली प्रेशर कंट्रोल वाल्व, प्रेशर कम रखना है, ज्यादा रखना है, सो दीज आर द प्रेशर कंट्रोल वाल्व्स विच आर यूज्ड। चेक वाल्व्स आर ऑल्सो देयर, वेट एक डायरेक्शन में लटका के रखना है, नीचे नहीं गिर जाए तो उसको रोक के कैसे रखना है, तो फॉर दैट पर्पज चेक वाल्व्स आर यूज्ड। एक्चुएटर जो सिलेंडर्स की बात कर रहे थे, दीज आर बेसिकली द एक्चुअल, इनके भी कई सारे टाइप्स होते हैं। सिमिलरली जहाँ पे फास्ट वर्क करना है और लाइट वेट को पिक करना है, वहाँ पे हम रोबोट्स का यूज करते हैं, रोबोटिक आर्म्स। जहाँ और वहाँ पे मीडियम होता है, दैट इज न्यूमेटिक्स मीन्स एयर, हाइड्रोलिक्स मीन्स ऑयल, ऑयल मीन्स जो जहाँ पे हेवी वेट को लिफ्ट करना है, जहाँ पे लाइट वेट को लिफ्ट करना है वहाँ पे एयर का यूज करते हैं, दैट इज कॉल्ड न्यूमेटिक सिस्टम। सो लेट्स ऑफ एडवांटेज एंड डिसएडवांटेजेस आर देयर, एक एग्जांपल यहाँ पे जैसे दिखाई है, ड्रिलिंग मशीन, ये एयर से प्रेशर लगा रहे हैं इसमें, जैसे ये ग्लास को उठाना है तो इस ग्लास के जो ऊपर जो पिक कर रहा है ये सक्शन बनाया एयर के थ्रू, ये बोल्ट जो टाइट कर रहा है मशीन से ये भी एयर से ही टाइट हो रही है, ये कन्वेयर सिस्टम है जिसमें एक ये वाटर बॉटल्स फिल हो रही है, दैट इज आल्सो बेस्ड ऑन न्यूमेटिक। ये टेबल एक एडजस्टेबल टेबल है, इसमें भी जो एयर प्रेशर से ये ऊपर नीचे हो रही है। ये एक जैक है जिसको जिससे हम गियर को ऊपर नीचे कर, कार को ऊपर नीचे कर सकते हैं थ्रू एयर। गाड़ी में जब हवा भराने जाते हैं तो वहां पे एक सिलेंडर रखा होता है, सो दैट इज एयर सिस्टम। दिस इज क्लैम्प पर्पज के लिए है, ये कई सारे फिक्चर्स से, कई सारे डिजाइन से, जैसे हाइड्रोलिक में एग्जाम्पल देखे उसी टाइप की यहाँ पे, बस डिफरेंस ये है कि इट इज फास्ट एंड कैन पिक लोअर वेट्स, हाई वेट्स के लिए ऑयल, लोअर वेट्स के लिए एयर। दिस इज वन ऑफ द ट्रेनिंग डिजाइन की, कंप्रेसर होगा उसमें कई सारे कंपोनेंट्स लगा के आप कैसे स्टडी कर सकते हैं। इसमें एयर कहाँ से आएगी, तो कंप्रेसर से आएगी, तो कंप्रेसर के अंदर भी बहुत सारी चीजें होती हैं, कई सारे टाइप के कंप्रेसर होते हैं, पिस्टन कंप्रेसर, वेन कंप्रेसर, स्क्रू कंप्रेसर, लोब कंप्रेसर, दिस इज कॉल्ड FRL यूनिट। फिर इसी तरह से कई सारे सिग्नल एलिमेंट्स होते हैं, स्विचेस होती हैं, राउटर सेंसर्स होते हैं, इसी में भी जैसे हाइड्रोलिक में वाल्व, इस तरह से यहाँ पे भी कई सारे वाल्व्स है, डायरेक्शन, प्रेशर कंट्रोल वाल्व, एक्चुएटर्स एंड सिलेंडर्स आर देयर। देन व्हेन लीवर से इसको मूव करते हैं, दैट इज कॉल्ड मैनुअल कंट्रोल। यदि हम इसको इलेक्ट्रिसिटी से कंट्रोल करें, देन इट इज कॉल्ड न्यूमेटिक इलेक्ट्रिक कंट्रोल, इलेक्ट्रो न्यूमेटिक कंट्रोल। देन यदि आप इसको मशीन एक बार फिक्स कर दिया और आप चाहते हैं कि सेम काम वो बार बार करता रहे, उसमें कोई मैनुअल इंटरफेरेंस नहीं हो, तो देन वी comes into the picture is the controller. Controller is basically a processor. Industry में जो controller use होता है, that is called PLC, programmable logic controller. So these are the electronic device. इसके अंदर processor और बहुत सारी चीजें हैं, और इससे आप programming करके we can control. और इसको control करने, monitor करने के लिए softwares होते हैं, that is called HMI and SCADA. This is the SCADA screen. So many things are there. जब आप कंप्यूटर यदि आ गया तो फिर बहुत सारी चीजें आ गई, कंप्यूटर यूज हो रहा है, प्रोसेसर यूज हो रहा है, तो सॉफ्टवेयर यूज हो रहे हैं,
देन नेटवर्किंग, जैसे कई सारे आप इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस को कनेक्ट कर रहे हैं तो नेटवर्किंग का नॉलेज भी चाहिए. तो सो मेनी थिंग्स आर देन स्टार्टेड कमिंग इन टू पिक्चर्स. तो आई हैव गिवन, दिस इज वन ऑफ द नेटवर्क ऑफ एन ऑटोमेशन, एक स्मार्ट फैक्ट्री का एंड ऑटोमेटेड फैक्ट्री का एक एग्जाम्पल है कि इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस ये हैं, मेजर जो फैक्ट्री में काम हो रहा है मनुष्य मशीन से वो तो है ही, उसके साथ साथ ये सब भी यूज होते हैं. तो इनके भी आर्किटेक्चर्स आर देयर, प्रोटोकॉल्स आर देयर, सो मेनी थिंग्स आर देयर. PLC प्रोग्रामेबल लॉजिक कंट्रोलर्स आर नथिंग बट द प्रोसेसर्स, लेकिन देर आर लॉट्स ऑफ डिफरेंसेस इन द डिजाइन एंड द यूज. लॉट्स ऑफ कंपनीज आर देयर, अमेरिकन कंपनीज कॉल्ड एलन रेडली इज वन ऑफ द पॉपुलर, सीमेंस इज अनदर पॉपुलर कंपनी इन इंडिया, देन जापानीज कंपनीज आर ऑल्सो देयर. जैसे बहुत सारे मोबाइल कंपनी है उस तरह से PLC की भी बहुत सारी कंपनियां हैं. एप्लीकेशन जहाँ पे प्रोडक्ट डेवलप हो रहा है, जहाँ पे भी कोई प्रोडक्ट बन रहा है फैक्ट्री में, वहाँ पे ऑटोमेशन यूज कर सकते हैं. और ऑटोमेशन यूज कर रहे हैं तो आपको PLC की जरूरत पड़ेगी, PLC की जरूरत पड़ रही है, उसको यूज करने वालों की जरूरत पड़ेगी, यूज करने के लिए आपको स्किल पर्सन चाहिए. सो हेयर कम्स द जॉब अपॉर्चुनिटी, राइट. देन लॉट्स ऑफ थिंग्स आर देयर, उसके फिर डिटेल्स हैं कि लॉट्स ऑफ उसका अंदर क्या होता है, उसकी प्रोग्रामिंग कैसे होती है. जैसे C++ सबने सुना होगा, इसी तरह से इसमें जो प्रोग्रामिंग होती है दैट इज कॉल्ड लेडर लॉजिक. इसमें लेडर से होता है. आई कैन शो यू दिस हियर, वी कैन सी देयर आर पुश बटन्स इन द सेंटर, देयर इज अ PLC एंड इनपुट इज गिवन फ्रॉम बटन टू PLC. PLC इज देन कंट्रोलिंग सम डिवाइस. यहाँ पे हमने दिखाया एक लैंप और एक मोटर इज अवर आउटपुट. सो वन अ यूजर पुशेस द बटन, the input is given to the PLC and then PLC is controlling the lamp and the motor, kab chalna hai, kab nahi chalna hai, kab band hona hai. So it can be automated, it can be manual. Manual kab karenge, jab kabhi kabhi use karna hai. Aur yadi aapko regular ye kaam karna hai ki 10 second tak motor chale, 10 second band rahe, yahi din bhar chalta rahe, to wahan pe human se possible nahi hai. तो हम उसको ऑटोमेट कर देंगे और अपने आप वो 10 सेकंड ऑन 10 सेकंड ऑफ रहेगी. जैसे दिवाली की जो लड़ी होती है वो, उसमें बहुत सारे फंक्शंस होते हैं ऑन ऑफ, तो उसमें भी एक तरह से ऑटोमेशन ही किया है, बट वहाँ पे PLC से नहीं किया है, वहाँ पे एक IC में प्रोग्रामिंग करके कर. सो हियर यू कैन सी जो नीचे बना हुआ है दैट इज कॉल्ड लेडर प्रोग्राम. यू कैन सी इन द लोअर साइड L1 L2 एंड दिस ऑल सिंबल्स आर देयर. This parallel line symbol is called control or contact, and this circled bracket is called output. We have contact and the output, right? So ladder logic is used. Ladder, इसके back side में वही C programming ही होती है, वो software अपने आप करता है, हमें इसमें बनाना होता है. कुछ countries में C programming से भी करते हैं. These are the various situations, normally open, normally close. Generally we can see in our house, we use one button to on and off our device. जैसे फैन को ऑन करना है तो एक ही बटन है, उसको दबाएंगे तो ऑन हो जाएगा, उसी को दबाएंगे तो ऑफ होगा. लेकिन फैक्ट्री में ऐसा नहीं होता. फैक्ट्री में 2 switches आर यूज, वन फॉर ऑन एंड अनदर इज फॉर ऑफ. दीज आर कॉल्ड पुश बटन्स. तो इट मीन्स बटन्स के भी कई सारे टाइप होते हैं. क्यों यूज ऐसा करते हैं उसके भी बहुत सारे रीजन. सो दीज आर द एनेबलिंग टेक्नोलॉजीज. इनका नॉलेज होगा देन वी कैन गो फॉर दी. पहले टेक्नोलॉजी का नॉलेज, उसमें आपका होगा हाइड्रोलिक, न्यूमेटिक्स, PLC, सेंसर्स, इन सब का नॉलेज होगा. एंड देन कम द सॉफ्टवेयर पार्ट. सो देन वी कैन से वी आर द एक्सपर्ट्स ऑफ इंडस्ट्री 5.0 एंड इंडस्ट्री 4.0. एंड देन वी कैन गो इनटू द मार्केट एंड देन से कि यस वी आर द स्किल्ड पर्संस एंड वी कैन डू अ जॉब इन द स्मार्ट फैक्ट्री. सो मेनी थिंग्स आर देयर. सो I think it is sufficient for today's talk. Let me show you some sensors. As I was discussing, sensors are also required. Anything is to be in, information is given to the program processor through sensors. So lots of sensors are available. These are some of the pictures of the sensors which senses the information. Like जैसे मैंने RFID का example दिया है, ये industrial sensors. यहाँ जो photo में दिख रहा है ये सब इंडस्ट्रियल सेंसर्स एंड दीज आर कॉल्ड बेसिकली प्रॉक्सिमिटी सेंसर्स. इनके भी बहुत सारे टाइप्स होते हैं जिनको यूज किया जाता है इन द फैक्ट्री. तो एक स्मार्ट फैक्ट्री बनानी है तो उसमें सेंसर्स चाहिए, कंट्रोलर्स चाहिए, कंप्यूटर्स चाहिए, नेटवर्किंग चाहिए एंड मशीन्स चाहिए. लॉट्स ऑफ थिंग्स आर रिक्वायर्ड टू डिजाइन ए स्मार्ट फैक्ट्री. एंड ऑफकोर्स द इंटरनेट कंपेटेबिलिटी इज ऑल्सो रिक्वायर्ड. सो लॉट्स ऑफ थिंग्स आर देयर, वी कैन नॉट डिस्कस ऑल दिस थिंग्स. सो लेट मी कंक्लूड.
to get a job in the next, we can say next 10 to 15 years, Industry 5.0 will be there, and thousands, not in thousand, lakhs of jobs will be created in Industry 5.0, Industry 4.0 area. Automation technologies are there. One thing is sure, that फैक्ट्रियां बंद नहीं होंगी, फैक्ट्रियों में प्रोडक्ट्स बनेंगे, ये प्रोडक्ट्स बनेंगे तो उसमें मशीन्स भी लगेंगी और ह्यूमंस भी लगेंगे, और 5.0 इसी को सपोर्ट करता है कि यू चूज द टेक्नोलॉजी इन सच अ वे सो दैट योर प्रोडक्ट कॉस्ट बिकम्स लेस एंड यू कैन बी एबल टू गिव द जॉब्स टू मोर एंड मोर पीपल. बट यू कैन नॉट से कि यू आर गिविंग द जॉब टू ओनली द लेबर्स. अनपढ़ लोगों के लिए नहीं, आपको पढ़ा लिखा ही होना पड़ेगा. यू हैव टू हैव लॉट्स ऑफ स्किल्स टू गेट द जॉब, एंड सिर्फ जॉब लेना ही सफिशिएंट नहीं होगा, यू हैव टू सस्टेन आल्सो, इट मींस यू हैव टू कीप लर्निंग न्यू एंड न्यू. सो दैट्स ऑल फॉर टुडेस टॉक फ्रॉम माय साइड. इफ एनीवन हैज एनी क्वेश्चन प्लीज आस्क मैम. वाओ, व्हाट अ वंडरफुल नॉलेज गिवन बाय यू सर. आई होप आवर ऑडियंस लर्न मेनी न्यू थिंग्स फ्रॉम दिस सेशन. Once again, I would like to thank you for joining us and sharing your experience, your precious time and knowledge with us. Sir, there are a few questions which our audience wants to be answered. So, with your permission, shall we? Yeah, sure. So, the first question is, how does the integration of artificial intelligence and machine 5.0? So, as I discussed, Industry 4.0 and 5.0 is about collaborations of machines and humans. It means there is a need of all this technology. This integration will be means what? When we suppose एक chatbot की हम बात करते हैं, website जब बनाते हैं तो आजकल chatbot आने लगे, वो automatic answer दे रहा है. इसी तरह से जब robot की अब हम design करेंगे तो वो सिर्फ इस तरह से design नहीं होगा कि वो खुद ही अपने आप काम करे. It will give the preference to human also. If the work is can be done by the human, it will not interfere. It means there are huge number of sensing devices are added, or sensing device means cameras होंगे उसके अंदर, और cameras के पीछे क्या चलेगा, video processing चलेगी, video processing से information जाएगी. तो AI is nothing but क्या है, वो signal को process ही कर रहा है, videos को process करके decision ले रहा है, decision लेके वो machines को operate कर रहा है. अब यदि कोई robot का movement हो रहा है, उसका leg आके पीछे जा रहा है, तो वो क्या basically कोई motor run हो रही है, वो motor कहाँ से run हो रही है, processor के through, processor में programming कौन कर रहा है, सॉफ्टवेयर इंजीनियर कर रहा है. सो दिस मशीन लर्निंग एंड AI इज नथिंग बट ये क्या कर रहा है, इंफॉर्मेशन कंटिन्यूसली इनपुट होती है सेंसर्स के थ्रू, प्रोसेस होती है, डिसाइड होती है, और उसके बेस पे एक्शंस लेते हैं. AI इज यहाँ पे हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वर्ड इसलिए इसका मीनिंग यहाँ पे यह हुआ कि वो अपनी जो लर्निंग है वो सीखता है बार बार. जैसे हमने उसको कोई उसको आंसर दिया तो वो आंसर को रिटेन करके रखेगा और उसको फ्यूचर में उससे कुछ इन्फॉर्मेशन लेके आगे उसमें इम्प्रूव करने की कोशिश करेगा. तो दैट इज AI मींस इट इज कंटिन्यूअसली लर्निंग, जस्ट नॉट कि एक बार जो उसको हमने 50 टाइप का डेटा दे दिया बस उसी के फिक्स के बेस पे वो रिएक्ट करेगा. सो दिस डेफिनेटली टू डिजाइन द स्मार्ट फैक्ट्रीज देयर इज अ नीड ऑफ द स्किल्ड पर्संस हु आर एक्सपर्ट इन द AI एंड machine learning. Okay, I think you got the answer. Thank you, sir. My next question would be, what are the potential career opportunities in the field of industrial automation and industry 5.0? Career, like I had given a list, lots of opportunities are available, but one thing is sure that in the factories, there is very few openings available for the freshers. They want the skilled person. They don't want freshers. Because they are not ready to waste their time on the skilling of the persons. So possibility for those will be more who have the already have some experience. A fresher ko experience कहाँ से आएगा? So fresher ko experience it can be जब वो studies में अपना है तो side by side they can learn. So here I had shown one of the slide. These are the various opportunities we can say, or we can say the various type of designations available for the इंजीनियर्स. कहने का मतलब यह है कि आपको एक या दो फील्ड में बहुत अच्छा एक्सपर्टीज होना पड़ेगा और बाकी जो रिक्वायर्ड फील्ड्स हैं उसमें आपको ठीक ठाक नॉलेज होना पड़ेगा. एक दो में तो एक्सपर्ट ही होना पड़ेगा, बाकी का आपको ठीक ठाक नॉलेज होना चाहिए, देन यू कैन गेट द जॉब. अपॉर्चुनिटीज वाइज बात की थी तो वी कैन सी हियर कि इंडिया में 4.7% ही पर्सन ट्रेंड है इस काम के लिए.
कोरिया में 96% लोग काम, मींस कितना गैप कितना ज्यादा है कि हमारे यहाँ बहुत कम लोग अवेलेबल है और अपॉर्चुनिटीज ज्यादा है। जैसे यहाँ पे हमने दिखाया था कि 1,033 million जॉब्स वेयर अवेलेबल इन ग्लोबल ग्लोबली, तो इस इन इमर्जिंग एरियाज में देवर, उसमें सबसे ज्यादा था डेटा एनालिटिक्स। तो सॉफ्टवेयर साइड में नेचुरल सी बात है, हार्डवेयर साइड में लॉट्स ऑफ डेवलपमेंट हैज बीन डन, नाउ टू स्मार्ट टू मेक देम स्मार्ट नाउ देर इज ए नीड ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स एंड द AI पीपल। आई थिंक यू गॉट द आंसर। यस सर, इट वॉज वेरी इफेक्टिव फॉर अवर ऑडियंस। थैंक यू सर फॉर आंसरिंग दिस क्वेश्चन। अगेन थैंक यू ऑल फॉर अटेंडिंग टूडेज वेबिनार, एंड इफ यू हैव एनी एडिशनल क्वेश्चन यू कैन कॉन्टेक्ट अस बाई ईमेल और टेलीफोन। वी आर हैप्पी टू प्रोवाइड यू एडिशनल सपोर्ट। थैंक यू सो मच फॉर कोऑपरेटिंग। सो स्टे कनेक्टेड टू अस फॉर न्यू लर्निंग्स। आई दिव्या जैन बींग योर होस्ट फॉर टूडेज, साइनिंग ऑफ, हैविंग अ वंडरफुल डे। Thank you everyone for joining us. Thank you, sir. Thank you, ma'am. Thank you. Bye.